दोस्तों स्वागत है हमारे फेसबुक यूट्यूब चैनल पर। बात करने वाले हैं टस क्यू डी एक्स सिरप के बारे में। टस क्यू डी एक्स सिरप ब्लू क्रॉस लेबोरेटरी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया गया है। टस क्यू डी एक्स का उपयोग हम रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन एंड फार ड्राई कॉफ ओनली, यह सूखे खांसी के लिए यूज़ किया जाता है। यह टस क्यू डी एक्स सिरप 2 साल से अधिक बच्चों को 2.5 से 5 ml एंड एडल्ट डोज 5 से 10 ml 2 से 3 टाइम दे सकते हैं। इसको देने से पहले आप किसी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से सलाह जरूर लें। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे लाइक करें, कमेंट करें, फॉलो करें एंड शेयर करें। थैंक यू।